ऐसा क्यों? आज देखिए, आज उड़ीसा विधानसभा में अगणतांत्रिक मतलब ये ऑन डेमोक्रेटिक प्रोसेस से स्पीकर हैज सस्पेंड मी. दिस इज ए ऑन डेमोक्रेटिक डिसीजन. This is the house of the peoples of the state, not the party office of the BJD, and they have suspended me. When I was with my fellow colleague of MLAs, we are demonstrating against the speaker that why he has cut off the line and podium speaker of the leader of opposition, and they have. Speaker has not allowed him to speak. That's why we are protesting him. And during the protection, we have given Dali as a gift to the speaker, because the behind this reason is that earlier पूर्वरु जे हमारा एठी जो हमारे अभी का स्पीकर है, ऑनरेबल स्पीकर, वो 2011 साल में वो मिनिस्टर थे, और डाली का जो करप्शन हुआ था, दुर्नीति हुआ था, उसमें उनको मिनिस्ट्री से निकाला गया था, और अभी का चीफ मिनिस्टर उसको मिनिस्ट्री में निकाले गए थे, और अभी वो स्पीकर है. इसीलिए ही लव डाली टू इट. वो क्योंकि बच्चों का दाली खा गए थे उस टाइम, इसलिए हमने दाली उनको गिफ्ट दे रहे थे, लेकिन वो गिफ्ट को स्वीकार नहीं किया और मेरे को सस्पेंड किया.